एवरीवन, तो आज का ये जो वीडियो है दिस इज़ टू शो यू हाउ इज़ द फ्लाइट एक्सपीरियंस फ्रॉम न्यू दिल्ली टू गॉथनबर्ग. सो वी आर ट्रैवलिंग टू गॉथनबर्ग फॉर द फर्स्ट टाइम एंड हम लोग एक्चुअली हैदराबाद से ट्रैवल कर रहे हैं न्यू दिल्ली के लिए, गॉथनबर्ग के लिए. तो वी केम टू न्यू दिल्ली फ्रॉम हैदराबाद एंड नाउ वी आर ट्रैवलिंग टू गॉथनबर्ग. सो जो इमिग्रेशन है, सिक्योरिटी है, वो सब दिल्ली एयरपोर्ट पे ही होना था, विच इज़ ऑलरेडी डन. एंड आई केम आई थिंक 5 hours बिफोर द फ्लाइट. तो बहुत ही ईजिली सब कुछ हो गया. आई डिडंट टेक टाइम एंड क्यूज वर लॉन्ग बट इट टुक आई थिंक an hour or so to do the immigration and they didn't ask any question. टाइम की बात करें तो we took the flight at 6:30 in the morning from Hyderabad and we reached Delhi airport at 8:30. उसके बाद हमारा नेक्स्ट फ्लाइट इज़ at 1:30, तो हमारे पास काफ़ी टाइम था. एंड इस बीच में सारा इमिग्रेशन सिक्योरिटी विच विल फिनिश एंड इवेंचुअली यू कैन टेक अ ब्रेक फॉर half an hour or so. उसके बाद द फर्स्ट फ्लाइट फ्रॉम दिल्ली, सो इफ़ यू ट्रैवलिंग फ्रॉम दिल्ली तो फर्स्ट फ्लाइट जो आपका है वो होगा 7 hours का फ्रॉम न्यू दिल्ली टू फ्रैंकफर्ट. एंड वहाँ पे देन वी हैव अ 4 hours layover and then we'll take the next flight which is I think a domestic flight for 1 hour 30 minutes or so. So we'll be reaching at night in Gothenburg. So one more thing that we need to take care. Carry your AirIndia card with you. So the only document that is required during immigration or security is the AirIndia card. तो आप उसको handy रख लीजिए. So अभी हम जा रहे हैं हमारे गेट की तरफ. तो ये जो फ़्लाइट एंटरटेनमेंट सिस्टम था, इसमें एक इशू था कि मोस्ट ऑफ द सिस्टम्स वर नॉट वर्किंग और कोइंसिडेंटली लकीली मेरा चल रहा था, बट इवन देन इट वाज स्लो, इट हैड लेस ऑप्शंस. तो प्रेफरेबल होगा अगर आप कुछ मीडिया अपने फ़ोन में लोड करके ले आए. शाम को स्नैक्स में दे गेव अस अ सैंडविच, अ ब्राउनी एंड सम फ्रूट्स. इवन लंच में दे वर बोथ नॉन वेज एंड वेज ऑप्शंस. तो बीच में हमने ये व्यू देखा जो हिमालयाज़ का था. तो अगर आप इस ही फ्लाइट से आ रहे हैं तो आप विंडो सीट ज़रूर ले लो. एवरीवन, तो अभी हम लुफ्थांसा एयरपोर्ट पे हैं. हमारे साथ यहाँ एक बहुत बड़ा इशू हुआ. वी वर टोल्ड कि जब हमने न्यू दिल्ली से लगेज चेक इन किया था, वी हैव टू रिसीव इट एट दिस एयरपोर्ट और हमें उसे दोबारा रीचेक इन करना पड़ेगा एंड देन वी हैव टू डू द सिक्योरिटी एंड इमिग्रेशन. सो वी वेंट टू द बैगेज क्लेम. हमने 35-40 minutes वेट किया. जब बैगेज नहीं आया देन वी स्टार्टेड चेकिंग विद द अथॉरिटीज़ एंड वी केम टू नो कि बैगेज विल कम डायरेक्टली टू गॉथनबर्ग. तो बिकॉज ऑफ दिस बैगेज क्लेम थिंग वी हैड टू एग्जिट द एयरपोर्ट एंड री एंटर. एक बहुत बड़ा क्यू था. वी ओनली हैड 1.5 hours and then we also had to go through the security which took us a lot of time. तो अभी 10 minute है फ्लाइट की बोर्डिंग स्टार्ट होने में and we made it on time. तो make sure you check in with the authorities again and again क्योंकि there's another person traveling from New Delhi but he was told that the stuff would come in Gothenburg. और ठीक है, finally we are boarding the flight, we have everything in place but make sure to check that. Duty free in Germany airport. बेकरी, लेट्स सी क्या मिल रहा है यहाँ पर. ओह माय गॉड, वी हैव बेगल्स, आई बिलीव. These are some beautiful souvenirs. रात के बज रहे हैं 3:45 इंडियन टाइम के हिसाब से एंड यहाँ पे बज रहे हैं 11:20 के आसपास. एंड वी आर रियली टायर्ड इस वक्त क्योंकि जर्नी काफ़ी टाइम हो गया है. ओवरऑल एयर इंडिया का फ़्लाइट एक्सपीरियंस की बात करें तो इट वाज गुड. मतलब द फूड इज़ गुड, you can have it. It's not excellent, you can have more choices, but overall staff, seat spacing, economy के हिसाब से it's all good. You can actually easily travel. And then we had a connecting flight from Germany to Gothenburg which was Lufthansa, so it's comfortable as well. 1 hour 30 minutes के आसपास का फ्लाइट था. तो it's
it's a good flight, so it's also comfortable. You can opt for it. But overall, good experience for Air India. Spacious seats in international, comparative to domestic. Food was good. Can try. अगर आप एडवांस में कैब बुकिंग कर रहे हैं, आपका फ़्लाइट 11 बजे लैंड हो रहा है, तो आप 11:30 का कैब बुकिंग कर सकते हैं. तो 30 minutes is enough time to exit the airport. So when you exit the airport, there are the belts and we can get our luggage. Of truth, our bags are arriving. तो काफ़ी प्रॉब्लम हो गई थी, ये डर था कि आएगा नहीं आएगा. जर्मनी में है. Where are the bags? तो फाइनली we have our bags. On your way out आप ले सकते हैं यहाँ से फ्री सिम, जो एक दिन में एक्टिवेट भी हो जाता है. The outside of the airport. It's cold right now. थोड़ा क्रिसमस डेकोरेशन दिख रहा है. Okay, so this video comes to an end. We have come to Gothenburg airport and हम बाहर निकल रहे हैं. It's cold right now. इसलिए हमने जैकेट्स पहन लिए विंटर के. So in the coming vlogs you'll see more about the city, more about the life here. Till then, bye bye.